परदेश में देश में निकला हो। नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो होगा स्टेंजर PVT 501 में और 2 स्टेज मॉनिटर में आप देख सकते हैं JBL मॉडल में होने वाला है हमारा वीडियो। जो JBL मॉडल के मॉनिटर आते हैं देसी मॉनिटर हैं। मैं इस वीडियो में आपको इसकी स्पीकर के वाट, मॉनिटर का प्राइस, एम्पलीफायर का प्राइस, कनेक्शन और टेस्टिंग हर चीज़ इसमें आपको एकदम क्लियर से दिखाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मेरा नाम जान लीजिए। मेरा नाम सुरेश, आप देखें पायल लीजिए किंग यूट्यूब चैनल। तो जो भी चैनल है चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की वीडियो देखने के लिए आपको इस चैनल में मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मैंने आपको दिखाया कि आज का जो हमारा वीडियो होगा 2 मॉनिटर और स्टेंजर PVT 501 एम्पलीफायर के बारे में होगा। आपको एम्पलीफायर का वाटेज हर चीज़ मैं दोस्तों इस वीडियो में क्लियर करूंगा। तो दोस्तों अभी आप जो मैंने मॉनिटर दिखाया दोस्तों, ये मॉनिटर आपके स्टेज प्रोग्राम में यूज होते हैं। आप इनको लाइव कीर्तन भजन प्रोग्राम या कहीं भी आप इसको यूज कर सकते हैं। आप इसको स्टैंड में भी यूज कर सकते हैं। मैं अभी आपको स्टैंड भी इसके दिखाऊंगा और इसका कैसे कनेक्शन होगा, अंदर का कैसे कनेक्शन होगा, बाहर का कैसे कनेक्शन होगा, पैरेलल होगा, सीरीज होगा, हर चीज़ में दोस्तों इस वीडियो में आपको एकदम क्लियर से बता दूंगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, आते हैं अपने एम्पलीफायर की तरफ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं स्टेंजर PVT 501, ये इसका फ्रंट मॉडल है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे UV लाइट दिया गया है, यहाँ पे 2 मॉनिटर रखे हैं। तो सबसे पहले हम एम्पलीफायर के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको वॉल्यूम दिया गया है बेस, मिड, ट्रिबल, जो कि आपको 3 वे कंट्रोल में आपको मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पे हॉर्न स्पीकर का स्विच दिया गया है। यहाँ पे आपको पावर, टेम्परेचर और लोड का लाइट दी गई है। तो अब इसके बात कर लेते हैं इसके बैक पैनल की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आपको 2 ओम 4 ओम का आउटपुट दिया गया है। यहाँ पे आपको रीसेट बटन दी गई है, अर्थिंग के लिए दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे लाइन इन लाइन आउट दिया गया है, जिससे आप एम्पलीफायर को कनेक्ट या आउटपुट दूसरे एम्पलीफायर को दे सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं एम्पलीफायर के वाटेज के बारे में। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर आपका स्टेंजर ऑडियो की तरफ से आपको ओरिजिनल एम्पलीफायर आप देख सकते हैं। यहाँ पे स्टेंजर ऑडियो का मार्किंग की गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों हैंडल पे मार्किंग की गई है। तो अगर हम इस एम्पलीफायर की बात करें तो इसमें आपको कंपनी कोई भी आउटपुट नहीं देती है कि आपके कितना आउटपुट में वाट निकाल के देगा, लेकिन आप इसमें 7, 7.5 से 800 वाट तक आउटपुट इस एम्पलीफायर में निकल जाता है, जो कि इस 500 वाट एम्पलीफायर को और ज़्यादा पावरफुल और खासियत बना देता है। और ये एम्पलीफायर आपको सभी DJ वालों के पास मिल जाएंगी, जो कि बहुत ही रनिंग मॉडल है और एकदम बेहतरीन बजता है। आप इसको HF बजाने के लिए भी यूज कर सकते हैं, हॉर्न बजाने के लिए यूज कर सकते हैं, या 4-12 इंच के टॉप बजाने के लिए भी इसका यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब आ जाते हैं मॉनिटर की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे आप मॉनिटर देख रहे हैं। आपको ये दोस्तों ये आपका JBL मॉडल में दिया गया है। यहाँ पे आप देखिए JBL मॉडल की इसकी कैबिनेट दी गई है, जो कि हम लोग खुद मैन्युफैक्चर करते हैं। यहाँ पे आपको स्टैंड का होल्डिंग लगा के हमने दिया है, जिससे आप इसको स्टैंड में कैरी कर सकते हैं। इसका स्टैंड ये रखे हुए हैं, आप इसको स्टैंड में भी लगा सकते हैं और आप इनको स्टेज में इस तरीके से लेटा भी सकते हैं, जो कि एकदम स्पीकर फ्रंट की तरफ आ जाता है। अब दोस्तों स्पीकर की बात कर लें इसमें, तो यहाँ पे आपको स्पीकर आहूजा की तरफ से 200 वाट के स्पीकर इसमें डाला गया है। इसमें भी आपको आहूजा का 200 वाट के स्पीकर डाला गया है, जो कि आपके स्पीकर का जो ओम है वो 8 ओम के हैं। यहाँ पे आपको डायपिक की तरफ से 300 वाट के ट्विटर डाला गया है, जो कि दोनों में पड़ा हुआ है सेम चीज़। अगर इसके कनेक्शन की बात की जाए तो सिंपली कनेक्शन है, इसका प्लस और इसका प्लस माइनस बाहर निकाल लिया गया है। चलिए इस कनेक्शन दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्शन, यहाँ पे ये एक मॉनिटर के वायर है, एक ये मॉनिटर के वायर है। यहाँ पे जो कनेक्शन है हमने येलो वाली वायर को प्लस रखा है और वाइट वाली वायर को निगेटिव रखा हुआ है। तो इसका कनेक्शन एकदम सिंपली है। अब इसको बात करते हैं एम्पलीफायर में कनेक्शन, कि इसको एम्पलीफायर में आप 2 ओम में डालेंगे या 8 ओम में 2 ओम में डालेंगे या 4 ओम में डालेंगे। तो स्पेशली आप देख लीजिए 8 ओम मिला के आपका 4 ओम बन जाता है, जिसका जैसे इसका जो कनेक्शन होगा यहाँ पे आप देखिए, इसका हमने एक कॉमन और एक 4 ओम में हमने इसको डाल के रखा हुआ है। ये देखिए सिंपली तरीके से कॉमन माइनस और प्लस वाले को हमने 4 ओम में डाल के रखा हुआ है।
आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मोबाइल की लीड अटैच कर दी गई है। तो चलिए आगे इसकी टेस्टिंग की बात कर लेते हैं, फिर इसमें आगे प्राइस की बात करते हैं। तो चलिए एक बार हम इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। यहाँ से करते हैं सॉन्ग प्ले, सॉरी ऐड आ गया। तो चलिए यहाँ से करते हैं साउंड प्ले। सबसे पहले हम इसके बेस, मिड और ट्रिबल को बंद कर देते हैं। आपको जो स्पीकर होगा, आपको स्पीकर में इस पुश बटन को आपको पुश करके रखनी है, आपको हॉर्न पे नहीं रखना है। इसके बाद चलिए सॉन्ग को प्ले करते हैं। ये देखिए आपका सॉन्ग प्ले हो गया है। चलिए वॉल्यूम डालते हैं। हम तो हैं परदेश में, देश में निकला हो। तो दोस्तों आपने देखा कि मैंने अभी जो आपको टेस्टिंग दिखाई है, आपको सिंपली वही कनेक्शन है जो मैंने अभी आपको दिखाया था। आप यहाँ पे देख सकते हैं, वीडियो बीच में नहीं रोकी गई है। तो आप इसका बेस और ट्रिबल कैसा आपको निकल रहा, मिड कैसे निकल रहा है, आप कमेंट में बताइएगा। तो दोस्तों चलिए प्राइस की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको हमारे यहाँ पड़ जाएगी मात्र 9,500 रुपये की। अगर हम दोनों मॉनिटर की बात करें तो ये मॉनिटर हम आपको देंगे 8,000 रुपये में 2 पेयर विथ स्टैंड के साथ। ये आपको स्टैंड भी हम दे देंगे 8,000 रुपये में, 2 मॉनिटर और 2 स्टैंड। और इसके बाद 9,500 की एम्पलीफायर ये आपकी हो जाएगी। तो आप टोटली आपको जो प्राइस पड़ जाएगा ये, अगर दोनों की हम बात करें तो एम्पलीफायर, मॉनिटर, दोनों स्टैंड आपको 17,500 में आपको हमारे यहाँ न्यू मिल जाएगा। तो दोस्तों मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइए। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आप लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, आप मुझे कमेंट करते हैं लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं करते। तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक भी कर दिया करिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की वीडियो, हेल्पफुल की वीडियो मैं आप लोगों के लिए आता रहता हूं। और जो मैं आपको बताता हूं एकदम जेन्युइन बताता हूं, आपको प्रोडक्ट भी दिखाता हूं, टेस्टिंग भी बताता हूं, उसका प्राइस एकदम रियल बताता हूं जो हम लोग देते हैं। तो आप मेरे यहाँ से आप इसको ले सकते हैं। आपको स्क्रीन में मेरा नंबर मिल जाएगा या आपको चैनल के अबाउट में मेरा नंबर मिल जाएगा। आप मुझे कॉल कर लीजिए वहाँ से। आपको जो भी आपको चाहिए, एम्पलीफायर, स्पीकर, माइक वगैरह जो भी चाहिए, आपको मार्केट से कम रेट में और अच्छी क्वालिटी का माल हमारे यहाँ मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसे लगे कमेंट करके बताइए। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय श्री राम।